मेरा नाम पंकज आकर है। आज हम कंक्रीट टेक्नोलॉजी सब्जेक्ट के कोड सब्जेक्ट कोड 207 यूनिट 12 के मेंटेनेंस एंड रिपेयर ऑफ कंक्रीट रिपेयर मेथड्स सेकंड पार्ट लेक्चर देखेंगे सीरीज का। आज हम टॉपिक पढ़ेंगे स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथनिंग। स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथनिंग में बेसिकली क्या है कि एक स्ट्रक्चर पहले से बना हुआ है, ऑलरेडी हमारा स्ट्रक्चर बना हुआ है, उसको स्ट्रेंथन कर रहे हैं, उसको मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं। कई बार हमारा जो स्ट्रक्चर बना हुआ कमजोर हो जाता है, जैसे बिल्डिंग में आग लग गई तो उसको स्ट्रेंथन किया जाना है, या कोई दीवार है उसमें कोई गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, या फिर कोई ऐसा केमिकल रिएक्शन हो गया, कहीं पे केमिकल स्पिलिंग, ऑयल स्पिलिंग हो गई, कोई केमिकल स्पिलिंग हो गई, तो ये एक ऑप्शन हमारे पास है कि पूरा स्ट्रक्चर तोड़ के नया बनाया, पर वो कॉस्टली टाइम कंज्यूमिंग है और मटेरियल और सबका वेस्टेज है। तो हम स्ट्रक्चर को स्ट्रेंथन करने कई बार कुछ कर रहे हैं। एक केस ये भी हो सकता है, हमने 2 मंजिल के हिसाब से स्ट्रक्चर डिजाइन किया है पहले, और हम चाहते हैं कि 1 मंजिल और जोड़ी जाए, तो उसमें एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर्स को स्ट्रेंथन करके भी हम ये कर सकते हैं। इसमें हम आगे देखेंगे कंक्रीटिंग जैकेटिंग। जैकेटिंग मतलब, जैकेट क्या होता है, सर्दियों में हम कपड़ों के ऊपर पहनते हैं, जो कपड़े मैंने पहने हुए हैं उसके ऊपर एक और परत डालते हैं। तो कंक्रीट जैकेटिंग में भी यही कंसेप्ट यूज होता है। बेसिकली ये कॉलम और फुटिंग में यूज होता है। इसमें हम क्या करते हैं, जो ऑलरेडी जो स्ट्रक्चर है उसके चारों ओर हमें कंक्रीट की परत बनाते हैं। ठीक है, एक जैसे उसकी मोटाई 1 मीटर बाई 1 मीटर, तो 200 मीटर ने चारों तरफ से बढ़ा दी, तो स्ट्रक्चर के चारों ओर हमने थोड़े सरिये डाले। ठीक है, और ड्रिल करके हॉरिजॉन्टल बार भी डाली है, ताकि उसका बीच का स्ट्रक्चर, एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर के बीच में से भी वो उसके बॉन्डिंग बना रहे। और उसमें कंक्रीट वापस भर दिए, कंक्रीट भर दी, उसको अच्छी स्ट्रेंथ डिजाइन में एक्सटेंड करके फिर उसको क्योरिंग भी करेंगे, कॉम्पैक्शन क्योरिंग सारा होगा। अब ओवरऑल क्या हो गया, हमारे स्ट्रक्चर का एरिया जो कॉलम का हम देखेंगे डिजाइन, कॉलम का एरिया बढ़ गया, कॉलम में परसेंटेज स्टील बढ़ा है। इस, इस इसके द्वारा क्या हो रहा है कि उसकी ओवरऑल स्ट्रेंथ बढ़ गई है। ये कॉमनली मेथड कॉलम में यूज होता है, शेयर वॉल में यूज होता है, फाउंडेशन में भी ये मेथड यूज होता है। जहाँ हमारा लोड बढ़ रहा है हमारे ऊपर, जैसे हमने बताया कि 2 से 3 मंजिल मकान बना रहे हैं, या कोई हम हैवी स्ट्रक्चर ऊपर बनाना चाहते हैं, मशीन रखना चाहते हैं, नीचे हमने उसका डिजाइन नहीं किया है, हमें आशा है कि ये अंदेशा है कि स्ट्रक्चर फेल हो सकता है, तो हम ये यूज करते हैं। कंक्रीट जैकेटिंग मेथड है ये, काफ़ी कॉमन एग्जांपल है, काफ़ी कॉमन मेथड है यूज करने का, काफ़ी पुराना मेथड है। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ हमें ये ध्यान रखनी पड़ती है कि ड्रिलिंग करते टाइम जो एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर उसके अंदर ड्रिल करके हम बार्स को एम्बेड करते हैं, नई वाली बार्स को। और अ, उसमें ध्यान रखने की ये बात होती है कि जो हम ड्रिल कर रहे हैं, तो ऐसा ना हो कि ड्रिलिंग के दौरान एग्जिस्टिंग पहले वाली जो स्ट्रक्चर है उसके अंदर जो स्टील बार्स है वो नहीं तोड़ दें, ये एक ध्यान रखने वाली बात होती है। कंक्रीट रिप्लेसमेंट मेथड, कंक्रीट रिप्लेसमेंट मेथड जैसा कि नाम है, हम क्या कर रहे हैं, कंक्रीट को रिप्लेस कर रहे हैं। जैसा हम ये सबसे आसान और सबसे सस्ता मेथड है। ठीक है, ये हम डे टू डे लाइफ में बहुत बार देखते हैं हमारे घर में। जैसे दीवार टूटी हुई है तो क्या करते हैं हम, छोटी सी दीवार का छोटा सा एक पत्थर गिर गया हमारी दीवार का, बाहर बाउंड्री वॉल का, तो हम क्या करते हैं, हम वो पत्थर निकालते हैं बाहर, पूरा थोड़ा हिल रहा है उसको निकालते हैं, और उसको वापस इस मोर्टार से यूज करके वापस उसको भर देते हैं। डिफरेंस हमें पता लग रहा है, पर ये रिप्लेस कर रहे हैं मेथड, जो स्ट्रक्चर था उसके एक पार्ट को हमने वापस रिप्लेस किया। कंक्रीट रिप्लेस में भी यही मेथड यूज होता है। हम जहाँ से कोई क्रैक आ गई, कहीं पे क्रैक आ गया, तो हम उसको क्या करते हैं, पूरे जो एरिया है उसको, क्रैक को तोड़ते हैं पूरा, थोड़ा जितना क्रैक है उससे ज़्यादा एरिया को तोड़ते हैं, ताकि कंक्रीट की बॉन्डिंग बने। बहुत पतली होगी बॉन्डिंग नहीं बनेगा, लेयर होगी। फिर हम उसको वापस कंक्रीट उसमें रिफिल कर देंगे। दोनों साइड बॉन्डिंग के लिए हम इपॉक्सी यूज कर सकते हैं, या बस नॉर्मल डे टू डे लाइफ में हम नीरू यूज करते हैं। ठीक है, सीमेंट वाटर का पेस्ट होता है, हाई वो यूज करते हैं। इसमें हम ये मेथड बहुत कॉमन यूज होता है हमारे सीसी रोड्स में। कई बार क्या होता है, सीसी रोड बन रही है, किसी XYZ लोकेशन पे सीसी रोड टूट जाती है, तोड़नी पड़ती है हमें, नीचे पाइपलाइन है, वाटर पाइपलाइन है, सीवर पाइपलाइन है, उसके लिए हमें खोदनी पड़ती है। वैसे तो ध्यान रखा जाता है सीसी रोड बनाते टाइम, पर फिर भी अगर मान लो ऐसा केस हो जाए तो हम तोड़ दे के रिपेयर तो कर दिया, अब वापस उसका क्या करें, पूरी रोड तोड़ सकते हैं नहीं। कंक्रीट रिप्लेसमेंट मेथड यूज होता है, बहुत ही कॉमन है, बहुत ही इजी सा मेथड, आप देख सकते हैं। ये
पहले हमने इसको बीच वाले एरिया खोद दिया, इसमें बार और डॉल बार और जो भी बार थी वापस डाली और हमने कॉम्पैक्ट करके साइड से शटरिंग बना के उसको वापस पहले के जैसा बनाने की कोशिश की है। इसके अलावा रेट्रोफिटिंग बाय स्टील मटेरियल, ये एक एडवांस टेक्निक में आता है। अब एडवांस इतनी नहीं रही है, अब आज से 10-15 साल पहले एडवांस टेक्निक, 20 साल पहले एडवांस थी। इसमें हम क्या कर रहे हैं कि स्टील स्ट्रक्चर, आरसीसी स्ट्रक्चर है, हमने कॉलम या वॉल बना दी, उसके चारों ओर हम स्टील प्लेट्स लगा देते हैं। स्टील प्लेट लगाते ही क्या हो गया, अब कंक्रीट स्टील वेट, एक तो स्टील प्लेट इसलिए लगा रहे हैं कि जैकेटिंग में उसका एरिया काफ़ी बढ़ जाता है, इसमें स्टील प्लेट की थिकनेस कम होती है, तो इस एरिया में ज़्यादा चेंज नहीं हुआ, और स्टील कॉम्पैक्शन और टेंसाइल दोनों स्ट्रेंथ उसकी कंक्रीट से काफ़ी अच्छी होती है। तो ये एग्जिस्टिंग बिल्डिंग स्ट्रक्चर है, उसके स्पेस और उसमें भी कोई ज़्यादा चेंज नहीं आता है, और उसकी स्ट्रेंथ में काफ़ी चेंज ले आता है। तो ये यूएस में काफ़ी मेथड यूज़ किया जाता है कई बार तक। और एग्जिस्टिंग जैसे हमने एक मंजिल का, वही है कि एक मंजिल जैकेटिंग का ही एक एडवांस फॉर्म है, जैकेटिंग को रिप्लेस करने वाला मेथड है। जैकेटिंग में कंक्रीट ज़्यादा, एरिया ज़्यादा यूज़ होता है, इसमें एरिया कम यूज़ होता है, डिस्क्रिप्शन मिनिमम होता है। जो एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर है उसमें हम प्लेट लगा के उसको एग्जिस्टिंग के साथ बॉन्डिंग कर सकते हैं, बोल्टिंग के साथ, वेल्डिंग के थ्रू, या रॉड एम्बेड करके उसमें ड्रिलिंग करके, ये सारे मेथड यूज कर सकते हैं। एफआरपी या फाइबर रेनफोर्स पॉलीमर, ये सबसे नया मेथड यूज होता है, और ये आजकल बहुत ही कॉमन मेथड है। इसमें बेसिकली फाइबर रीइंफोर्स्ड पॉलीमर में आजकल कार्बन यूज होता है, ये काफ़ी पुराना 1913 में इन्वेंट हुआ था ये, पर आजकल ये कॉमनली यूज हो, जैसे मान लीजिए अब इसमें क्या होता है, बेसिकली हम कोई भी स्ट्रक्चर है उसके ऊपर फाइबर रीइंफोर्स्ड पॉलीमर लैमिनेट कर देना है। ये कोटिंग टाइप होती है, जस्ट लाइक लेमिनेशन टाइप होती है, ये कोट होता है, कोटिंग अपन स्ट्रक्चर के ऊपर लगा देते हैं, तो इससे उसकी स्ट्रेंथ काफ़ी, बेंडिंग स्ट्रेंथ, टेंसाइल कॉम्प्रेसिव, सारी की सारी स्ट्रेंथ बढ़ जाती है। इनफैक्ट शेयर स्ट्रेंथ भी बढ़ जाती है। ये अलग अलग पर्पज़ के लिए अलग अलग एफआरपी आती है। मान लीजिए हमने एक वॉल बना दी, आरसीसी वॉल, और हम ये चाहते हैं उसमें से गेट निकालना चाहते हैं दूसरा रूम से, तो नॉर्मल वे में क्या होगा, हम उसमें ड्रिल करेंगे, ओपनिंग करेंगे, पर क्या वो जो उसका टॉप है वो शेयर स्ट्रेंथ है, उसकी चेंज हो गई है, वो ऊपर का लोड भी ट्रांसफर करना है, क्या वो सहन कर पाएगा नहीं कर पाएगा, ये डिलेमा में हम हमेशा ही रहता है। तो इसमें पहले हम क्या करेंगे, एफआरपी से के द्वारा उसको पूरी वॉल की शेयर स्ट्रेंथनिंग करेंगे, उसकी शेयर स्ट्रेंथ बढ़ाएंगे, उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ बढ़ाएंगे, फिर उसके अपन ओपनिंग करके हम ये उसमें से गेट निकाल सकते हैं। तो एफआरपी एक कंक्रीट स्ट्रक्चर ऑलरेडी जो है, या कंक्रीट आजकल सिर्फ रिपेयरिंग में नहीं, नॉर्मल डे टू डिजाइनिंग में भी एफआरपी का यूज बहुत कॉमन हो गया है। कंक्रीट स्ट्रक्चर बनाते हैं, उसको एफआरपी के थ्रू, फाइबर रिइंफोर्स्ड से लैमिनेट करके हम उसकी स्ट्रेंथ को कई गुना बढ़ाते हैं। और चूंकि ये स्टील स्ट्रक्चर के मुकाबले सस्ता तो नहीं पड़ रहा है, पर एस्थेटिकली काफ़ी अच्छा लुक देता है। और इसमें चूंकि हम कंक्रीट में लोड बढ़ा रहे हैं, पर कंक्रीट का वॉल्यूम नहीं बढ़ा रहे हैं, तो हमें काफ़ी स्पेस और वो भी बच जाएगा। जोधपुर में भी जैसे हम देख रहे हैं, एयरपोर्ट की बिल्डिंग है कि इंडस्ट्रियल बिल्डिंग में ज़्यादा यूज हो रहा है इसका आज की तारीख में। इंस्टीट्यूशनल बिल्डिंग में जहाँ पे जैसे जैसे हाइट बढ़ती है स्ट्रक्चर की, तो जो हमारे लोड बियरिंग स्ट्रक्चर कॉलम है, जैसे स्ट्रक्चर हाइट बढ़ेगी तो वॉल्स उसकी थिकनेस हमें बढ़ानी पड़ती है, पर हम थिकनेस बढ़ाना नहीं चाहते क्योंकि हमें ज़्यादा ओपन कारपेट एरिया में ज़्यादा चाहिए, तो उसके लिए एफआरपी एक बहुत ही कॉमन है। इसके अलावा ये अंडरग्राउंड बंकर्स और ये मिलिट्री स्ट्रक्चर जो होता है उसमें भी एफआरपी का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, कि स्ट्रक्चर का स्ट्रेंथ ज़्यादा हो, वॉल्यूम और स्ट्रक्चर का खुद का साइज मिनिमम हो, ये एक हमारा कंसेप्ट है, और इसको ध्यान में रखते हुए ये करेंगे। ये कुछ कॉमन कंस्ट्रक्शन टेक्निक्स थी, कॉमन कंस्ट्रक्शन रिपेयर टेक्निक्स थी। डे टू डे लाइफ में हम कई हमने देखी है, कई हम पहली बार देख रहे हैं, तो इनकी एप्लीकेशन आप फ्यूचर में आप देखेंगे, जब आप फील्ड में जाएंगे, या यूट्यूब पे भी आप देख सकते हैं कुछ वीडियो एफआरपी के, काफ़ी अच्छे आपको मिल जाएंगे। एक और आने वाले टाइम में, अगर जैसे 10 साल पहले, 20 साल पहले लोग कहते थे आने वाला फ्यूचर कंप्यूटर का है, तो आज अपन कह सकते हैं स्ट्रक्चर की लाइन में कि फ्यूचर है वो एफआरपी का है। आज की तारीख में हम ये कह सकते हैं कंक्रीट स्ट्रक्चर, स्टील स्ट्रक्चर के बाद ये नेक्स्ट लेवल है एफआरपी है। और देख सकते हैं अगले हम नेक्स्ट लेक्चर में आगे वापस पढ़ेंगे इसी
किस चीज़ का, थर्ड पार्ट। थैंक यू। कोई डाउट है आप इस ईमेल पे पूछ सकते हैं, पंकज जाखड़@gmail.com। थैंक यू।